भाई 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 भाई। चास कमान डैम, और मतलब बहुत मस्त भाई व्यू शाम का कितना सही दिख रहा है। और बस मैं ये दिखाने के लिए नहीं आता, बस राइड करते करते इतना दूर आ गया मुझे पता ही नहीं चला। अब पता चल कितना बढ़िया जगह है भाई। 410 का 410। सो हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ओ भाई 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 क्या सीन है भाई आज। मतलब वीडियो चालू करते भाई मैंने ऐसा मतलब रुक गया, मैं बात करना छोड़ दिया, क्योंकि देखो भाई ये क्या सीन हो रखा है इधर। आज संडे के आया हूँ, मतलब जिस साइड में एक गाड़ी नहीं दिखती भाई दोपहर के, मतलब शाम के भी नहीं दिखती भाई इधर गाड़ी, उस साइड इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ निकल भाई। और भाई लोग ये रहे पिछले वीडियो के कुछ प्यारे प्यारे कमेंट, और भाई ये जब कमेंट मैंने पढ़े ना मुझे बहुत अच्छा लगा। तो भाई लोग ऐसे ही आप लोग सपोर्ट करते रहना और ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करते रहना। और आप भी अगर जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं आपको भी अगर मेरे से ऐसे शाउट आउट चाहिए रहेगा तो आप लोग भी कमेंट कर सकते हो प्यारा सा, तो मैं आपका भी कमेंट को रीड करूँगा और ऐसे दिखाऊँगा, तो आपको भी अच्छा लगेगा। और आप लोग कमेंट करोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा। तो अपने टॉपिक पे आते, तो भाई लोग पिछले 2 वीडियो पे आप लोगों ने बहुत अच्छा प्यार दिखाया, सपोर्ट दिखाया। इस वीडियो पे भी ऐसे ही दिखाओ यार। ये सुन रहे हो ना भाई, मैंने डीवी किलर इसका निकाला ही नहीं, सॉरी मतलब डाला ही नहीं, इसमें निकाल के रखा है मैंने तब से भाई। आज इधर इतना ज़्यादा क्राउड कैसे पता नहीं। आप लोग ये एंजॉय करो भाई। मैं शाम के आया यार और इतना अच्छा, मतलब भाई धूप भी नहीं है कुछ नहीं भाई, बहुत सही लग रहा है ये टाइम पे, लेकिन क्राउड बहुत ज़्यादा है। तो भाई लोग पिछला वाला जो वीडियो था उस पर जो आपका प्यार मिले भाई, ऐसे ही प्यार बनाए रखो यार, और हर वीडियो पे ऐसे ही प्यार दिखाओ। और भाई ये R9 का साउंड एंजॉय करो भाई। ये वीडियो में मैं ज़्यादा कुछ बातें करने वाला हूँ नहीं, बस अपनी बाइक भगाऊंगा। और ये फर्स्ट राइड है भाई आफ्टर इंस्टॉलिंग माई हग दिया, सॉरी ये फर्स्ट राइड है भाई आफ्टर इंस्टॉलिंग R9 एग्जॉस्ट। तो मेरे से तो भाई बोला ही नहीं जा रहा 2-3 वीडियो से। मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ ना भाई ये जब से लगा है। ओ संडे के दिन भाई फिर कभी नहीं आऊँगा इस रोड पे, ये याद रहेगा। पटाखा सुना आप लोगों ने? तो भाई लोग इस साइड पे आने का यही एक फ़ायदा रहता है कि यहाँ पे ज़्यादा विंड ब्लास्ट नहीं रहता, तो इधर आपको मेरे बाइक का प्योर साउंड जो है आता रहे। यही एक रीज़न है इस साइड आने का। और भाई मुझे तो नहीं लग रहा मेरा भी आवाज़ आ रहा है कि नहीं, क्योंकि इसका आवाज़ जो इतना लाउड आ रहा है, बेसी साउंड आ रहा है एकदम भाई। आज क्या शादी है क्या, हर जगह पे इतना ज़्यादा क्राउड है, तो वही सोचूं मैं इतना भीड़ कैसे हो गया आज। भाई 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 इधर इतना ज़्यादा क्राउड है ना। भाई चिच्चा तो डर गए भाई। और आप लोग को साउंड कैसा लग रहा है, बस ये एंजॉय करो भाई, मैं बाकी बातें नहीं करूँगा। बस आप इवनिंग राइड प्लस मोशन ब्लर, मतलब अपना जो ये रहता है सिनेमैटिक व्यू, और प्लस एक्रोपोइक R9 एग्जॉस्ट। मैं बोलता था ना भाई मतलब जो मेरी ऐसी वाली राइड्स है उसमें बस एक चीज़ की कमी है
और वो एग्जॉस्ट और वो कमी पूरी हो गई भाई। तो कितना इंतज़ार किया भाई मुझे ही पता है ये वाले वीडियो में। मतलब बस एक ही चीज़ का मतलब साउंड की कमी रहती थी भाई, बाकी वीडियो तो बढ़िया रहती थी। आप लोग भी आई होप एंजॉय कर ही रहे होंगे। ये वाला मोशन ब्लर और सिनेमैटिक व्यू, आप लोग को ये वाला व्यू अच्छा लगता है या नॉर्मल वाला, आप वो भी बता देना ताकि नेक्स्ट वीडियो में वैसे बना पाऊँ। ये वाला पसंद आता रहेगा आप लोग कमेंट कर सकते हो, और नहीं आता तब भी कमेंट कर सकते हो, तो मैं कुछ अलग ट्राई करूँगा। भाई ये जाने नहीं दे रहा यार बंदा। बाकी आप वैम के पटाखे सुन सकते हो भाई, रेव करके छोड़ दिया तो ये मस्त बैकफायर मार रही है। भाई नीचे तो मेरी टांगे पूरी गर्म हो चुकी है, इतना ज़्यादा हीट मार रही है। अब जब से एग्जॉस्ट लगाया ऊपर से गर्मी, तो हीट तो बढ़नी थी भाई। भाई इधर गांव मतलब गांव टाइप एरिया है, तो भाई थोड़ा सा संभल के चलना पड़ेगा इधर। भाई पीछे वाले अंकल जो कार वाले आ रहे थे, वो तो भाई मुझे लगता है वो आप तो गाली देने वाले हैं मुझे, क्योंकि मैं अचानक से रुक गया था ब्रेक। ओ भाई बस इसी की कमी थी भाई। और आप लोग को अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा भाई? विदाउट डीबी किलर है। तो पहले बता देता हूँ, मैंने डीबी किलर निकाला है भाई, पहले भी बता दिया था मैंने, फिर से बता दिया ताकि आप कंफ्यूजन में मत रहो कि साउंड कैसा आता है क्या है इसका। ओ भाई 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 मैं राइड करते करते इतना दूर आ चुका हूँ ना भाई, क्या ही बताऊँ। सो भाई कैसा लग रहा है आपको ये व्यू? और सच बता रहा भाई, ये व्यू के साथ ये साउंड आप लोगों ने एंजॉय किया कि नहीं, बस इतना बताओ। झूठ नहीं बोलेगा भाई कोई भी बंदा, ठीक है? पटाखा क्या मार रही है भाई, जब आप शिफ्ट करता हूँ ना तो खतरनाक। सुना? बाप रे। तो मैं तो पहले यहाँ पे रुक जाता हूँ। बाकी आप लोग चेक कर सकते हो भाई, ये अपना चास कमान डैम, और
मतलब बहुत मस्त भाई व्यू शाम का कितना सही दिख रहा है। और बस मैं ये दिखाने के लिए नहीं आता, बस राइड करते करते इतना दूर आ गया मुझे पता ही नहीं चला, अब पता चला भाई। और बाकी व्यू कैसा लग रहा है बता देना कमेंट में, अच्छा लग रहा कि नहीं लग रहा। और यहाँ से मैं यू टर्न लेने वाला हूँ भाई, और बाकी बाइक से तो मैं उतरने वाला हूँ नहीं। तो अब ऐसे ही यहाँ से यू टर्न लेके निकलेंगे अपन घर की तरफ। और बाकी आप लोग को राइड कैसी लगी बता देना। हाँ पता है मुझे, मैं बातें कम कर रहा हूँ उसमें, वो तो मुझे पता है भाई, बातें कम ही कर रहा हूँ मैं ऐसे वाले वीडियो में। तो बातें कमी होती है भाई मेरे वाले वीडियो, मतलब जो ऐसे सिनेमैटिक व्यू वाले वीडियोस रहते हैं ना उसमें बातें कम और एक्शन ज़्यादा रहता है। सो क्या पटाखे मार रही है भाई, मतलब पूछो ही मत। भाई बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। और भाई मैं सच बताऊँ तो अभी तक 6 भी नहीं बजे, लेकिन इतना ज़्यादा इस साइड पे इतना ज़्यादा छाव है, मतलब क्या ही बोलूँ भाई, मज़ा आ गया भाई। लेकिन आज उधर से मैं इतना दूर आता ही नहीं, क्योंकि भाई उधर पीछे इतना ज़्यादा ट्रैफिक था ना, तो मैंने बाइक भगा के आगे आ गया। बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया भाई। मुझे कंट्रोल करना पड़ेगा खुद पे, इधर आज इतना ज़्यादा क्राउड है ना, कोई भी कहीं से भी आ रहे हैं। तो देखो पता नहीं भाई, मुझे तो लग रहा है बहुत लोग गाली दे रहे होंगे मुझे, क्योंकि मैं जा ही उस तरीके से रहा हूँ। तो भाई कितना बढ़िया जगह है भाई। देखो मतलब भाई बाइक भगा के छोड़ दिया ना तो ऐसे मस्त बैक फायर मारती है ना। और बच्चे तो मुड़ के देख रहे हैं भाई। और आई होप यार आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और आप लोग को पता है अच्छा लगा तो क्या करना है भाई, लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट जरूर से करना है भाई आप लोग को वीडियो अच्छा लगा कि नहीं लगा। और भाई मैंने जैसे पहले बोला था कि मतलब ये जो वाला व्यू दिख रहा है, ये वाला जो व्यू है मतलब सिनेमैटिक वाला, इसमें मैं हाइपर स्मूथ जो है इसका ऑफ रखता हूँ। तो मैं वो ऑफ रख के वीडियो बनाऊँ या ऑन रख के बनाऊँ, तो आप लोग बस ये बता दो कि ये वाला व्यू आप लोग का अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा। सो अच्छा लग रहा हो तो मैं ऐसे ही कंटिन्यू करूँगा, नहीं तो हाइपर स्मूथ ऑन करके बनाऊँगा तो उसमें थोड़ा सा मोशन ब्लर कम हो जाता है, लेकिन ये थोड़ा सा रियलिस्टिक लगता है, इसके वजह से मैं ऐसा बनाता हूँ। बाकी आप लोग कमेंट में बता सकते हो। और हाँ भाई, और एक बात बताना चाहूँगा, मैंने बहुत सारी राइड की, लाइक मतलब अब इवनिंग राइड ही करता हूँ मैं, ज़्यादातर राइड में मतलब इवनिंग राइड ही करता हूँ। लेकिन भाई आप लोग को बता देता हूँ, अब जो है मॉर्निंग राइड भी आने वाली है। और मॉर्निंग मतलब है वो 7-8 बजे की राइड नहीं, मैं मतलब भाई
छः बजे मतलब 6 बजे से स्टार्ट कर दूंगा राइड। तो भाई क्या हो रहा है, मैंने नोटिस किया सुबह के मतलब 5:30 6 या 6:15 बजे तक इतना मस्त फॉगी वेदर रह रहा है ना इधर। तो मैंने सोचा कि उस पर भी एक वीडियो बनाया जाए, तो मॉर्निंग और राइड वाली भी वीडियो आने वाली है। तो भाई बेल आइकन को ऑन ज़रूर से कर लेना जो आप लोग न्यू सब्सक्राइबर है। सो बस यही बताना चाहता था कि मॉर्निंग राइड भी आने वाली है। सो बस इस वीडियो के लिए इतने रखते भाई, मिलते हैं अगली वीडियो में, और तब तक के लिए बाय। एंड राइड से भाई लोग अभी बता दे रहा हूँ।